لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، وهو رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، الرسول المسدد والنبي المجدد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين الشهداء الصديقين، سيما على بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين، الإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، اللهم أجل له الفرج، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: وتزودوا فإنا خير الزاد التقوى. وقال: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. ابھی تھوڑی دیر پہلے برادر محترم نظر نقوی صاحب کسی کا تذکرہ کر رہے تھے، مجھے تو پتہ نہیں وہ کس کا ذکر تھا. شاعر مبالغہ کرتے ہیں مگر اتنا مبالغہ، سب کچھ تو انہوں نے بتا دیا لیکن وہ کڑواہٹ نہیں بتائی جس کی وجہ سے میں دنیا بھر میں بدنام بھی ہوں اور بہرحال مشہور بھی. تو اب اتنا وقت نہیں ہے کہ ہم مزید ان چیزوں کی جانب توجہ دیں، لیکن جو کچھ میرے بارے میں کہا گیا وہ میں نہیں تھا. اور بہت ہی مختصر یہ بات کہ جب سے میں نے پہلی مجلس پڑھی، ہمارے تو کراچی کے ایسے مومنین یہاں پر ہیں جنہوں نے اتنا پہلے مجھے سنا، اور آج تک کبھی میں نے یہ دیکھا ہی نہیں کہ مجمع ہے کہ نہیں. اور آج کی دنیا تو اب چونکہ میڈیا کی دنیا بن گئی ہے، ہم لوگ خالی اسٹوڈیو میں ایک کیمرے کے سامنے مجلسیں پڑھنے کے عادی ہیں. تو بس میری گزارش محترم نظر نقوی صاحب سے بھی ہے کہ جب کبھی میری مجالس کا حوالہ ہو تو وہ صاحبان ایمان کو زیادہ ڈانٹے ڈپٹے نہیں، لانگ ویکینڈ ہو کہ کیسا ہی ویکینڈ ہو، کوئی آئے کہ نہ آئے، اس سے ہمیں کیا غرض. ہمارا کام ہے اپنی خدمت کرنا. یہ خدمت ہم مومنین کی نہیں کر رہے، اپنے امام کی کر رہے ہیں. اگر وہ دیکھ رہے وہ قبول کر رہے تو کافی ہے. اب چونکہ یہ پانچوں کے پانچوں جشن، ان میں سے ہر جشن ایسا ہے کہ جس کے لیے کم سے کم ایک خمسہ ہونا چاہیے، کس ایک تقریر میں کیا ذکر کیا جائے کیا ذکر نہ کیا جائے. بہت سی باتیں ذہن میں ہوتی تھی کہ یہ کل میں بیان کروں گا تو کل، اگلے دن پھر جس شخصیت کا تذکرہ ہے ان کا بیان، وہ بھی اتنا اہم بن جاتا ہے. تو یہ پانچوں تقاریر کا بیان تقریباً نامکمل سا رہا، میں خود اقرار کروں. مثلا جیسے حضرت عباس کل کی ایک تقریر، خالی حضرت عباس کا وہ خطبہ ہی پڑھتا ہوں جس کی آج کل بہت فرمائش ہوتی ہے، تو تین دن یا دو دن تو اس ایک خطبے میں لگ جاتے ہیں. تو ایک تقریر کے اندر جناب عباس کا ذرا سا بھی حق ادا ہو یہ ناممکن ہے. یہ میں نے اس لیے کہا کہ تقریباً ہر تقریر کے آخر میں یہ جملہ آتا تھا کہ آج کچھ باتیں رہ گئی ہیں جو کل مکمل ہوں گی، اور وہ کل مکمل ہونا تو درکنار، اس کا تذکرہ اشارتاً بھی نہیں ہو پا رہا ہے. لیکن یہ پانچوں جشن، بہرحال اگر آپ ان کا ایکسس یا محور دیکھیں، جو قطب، تو وہ تو امام مظلوم کی ذات ہے، ثانیہ زہرا کا جو رول ہمارے سامنے کربلا میں آیا، جناب عباس کی جو شخصیت ہمارے سامنے آئی، جناب علی اکبر کا جو تذکرہ ہم آج کچھ کرنے جا رہے ہیں،
बुनियादी हैसियत तो जिस तरह हदीस किसा में बुनियादी हैसियत शहजादी कौनैन को हासिल है रसूल और अली के होते हुए भी, तो इसी तरह माह शाबान के ये जितने जश्न आका हुसैन को और आका हुसैन के हवाले से, पूरी एक तकरीर तो हो चुकी है लेकिन क्या हक अदा हुआ, सिर्फ दो जुमले, वो भी तशरीह और तफसील नहीं, फजाइल भी नहीं, मिशन मकसद हुसैन का हदफ, उसके हवाले से दो जुमले कह दूं और इस पर तफसीली गुफ्तगू कभी होगी। बास चीजें ऐसी होती हैं कि हमें अल्फाज को पकड़ने की जरूरत नहीं होती है, कहने वाले की नियत भी वो नहीं होती है जो उसके अल्फाज से जाहिर हो रही, लेकिन फिर भी इशारा कर देना पड़ता है कि कहीं गलतफहमी ना हो जाए। आका हुसैन के हवाले से अक्सर ये जुमला कहा जाता कि आका हुसैन और यजीद जैसे फासिक व फाजिर की बयत करते, बहुत ज्यादा ही जुमला कहा जाता है कि यजीद में ये खराबी थी, ये खराबी थी, ये खराबी थी, ये यजीद के खिलाफ चार्जशीट है इसलिए हुसैन ने उसकी बयत नहीं की। ये शायद दूसरे लोगों को समझाने के लिए तो सही, लेकिन ना हमारा ये अकीदा बन सकता है ना हमारा ये ख्याल हो सकता है। यानी अगर मैं जुमला बदल दूं, यजीद बड़ा शरीफ होता, बड़ा मुत्तकी होता, बड़ा परहेजगार होता, बड़ा आदिल होता, बहुत ही बेहतरीन हुकूमत कर रहा होता, तो हुसैन उसकी बयत कर लेते। हर मोमिन का वही जवाब होगा जो अभी आपने सुन लिया। लेकिन खिताबत या शायरी में और आम लोगों को समझाने के लिए कि जो हुसैन को अकीदे के एतबार से इमाम नहीं मानते, ये जुमला हम कहते हैं लेकिन ना हम इसे अपना अकीदा बनाते हैं ना अपने बच्चों को यह अकीदा मुंतकिल करते हैं कि वो इतना खराब था इसलिए बैत नहीं हुई, जिसका मफहूम यह निकल रहा है कि अगर अच्छा होता तो बैत कर ली जाती। क्योंकि ये जुमला अगर हमने मान लिया तो बस वहीं से इमामत के अकीदे का खात्मा होगा। कायनात का इख्तदार अल्लाह ने इमाम को दिया है, बेहतरीन से बेहतरीन भी हुक्मरान बन जाए इमाम और उसकी बैत, यह पहला जुमला। दूसरा जुमला ये वाला जुमला ऐसा है कि जिसमें बाज मोमिनीन इत्तेफाक करेंगे और बाज इत्तेफाक नहीं करेंगे, लेकिन हम तो वही बात पेश कर रहे हैं जो कलाम मासूमीन से हमारे उलमा ने समझी और पहुंचाई, वो ये कि देखिए यजीद ने बैत का मुतालिबा किया इसलिए हुसैन ने इतना बड़ा जिहाद किया, जिसका मफहूम यह था कि अगर यजीद मुतालिबा बैत न करता तो जितनी उसकी खराबियां पहले नुक्ते में बताई जाती हैं वो सब के बावजूद हुसैन अपने घर के अंदर खामोशी से मुसल्ले इबादत पर बैठे रहते। और यजीद के अलावा भी ये जुमला अक्सर हमारे यहां पढ़ दिया जाता है, लेकिन खास यजीद के हवाले से तो खास कि चूंकि यजीद ने बैत का मुतालिबा किया इसलिए आका हुसैन ने उसके खिलाफ जिहाद किया, वरना हुसैन यजीद जैसे जालिम जाबिर फासिक फाजिर तमाम खराबियों का मजमुआ उसके खिलाफ भी हुसैन कोई जिहाद ना करते। और फिर मैंने कहा ना कि जुमला आगे बढ़ता कि जी देखिए हमारे इमाम तो गोशा नशीन घर के अंदर बैठने वाले इबादत करने वाले, वो तो हर वक्त मुसल्ले पे जिंदगी गुजारने वाले, मगर जालिम हारून को चैन ना आया और उसने गिरफ्तार किया, और जालिम हश्याम को चैन ना आया और उसने जहर दिया, और जालिम मंसूर को चैन ना आया और उसने जहर दिया। एक ऐसा गोशा नशीनी का तसव्वुर पेश किया जाता, एक जुमला है जिस पर मैं खमसा तो खमसा अशरा तो अशरा माहे मुबारक रमजान की 30-30 तकरीरें कर चुका हूं, और ये इमाम ने बार बार ये जुमला मुख्तलिफ हवाले से हम तक पहुंचाया। और वो ये है कि बाज औकात इंसान किसी चीज में ओवर कॉन्फिडेंस होकर भी शिकस्त खाता है और नुकसान उठाता, और वो इमाम के जुमले का खुलासा, क्योंकि अभी आज की रात का जो मौजू है उसका बयान भी नहीं शुरू हुआ और जो बातें अब तक चल रही हैं उनमें से कुछ को दोहराना जरूरी है, आज वो भी सामने नहीं आई और ये नई बातें मैंने छेड़ दी, लेकिन सिर्फ इसलिए कि पांचों तकारीर को आका हुसैन के मिशन के जहन में रखते हुए सुने तो ये चीज जहन में होना चाहिए कि यजीद का फिस्क व फुजूर वो रुकावट नहीं था, अगर वो मुत्तकी और परहेजगार होता तब भी उसकी बयत न की जाती। और नंबर दो यह है कि कोई इमाम मासूम और खास तौर पर हुसैन जैसा इमाम मासूम ये हो ही नहीं सकता है
कि इस्लाम का मजाक उड़ाया जाता रहे, अहकामात दीन की मुखालिफत की जाती रही है, मोमिनीन और मुसलमानों पर जुल्म होता रहे, और कुरान और जो जियारत के जुमले कि कुरान को छोड़ दिया गया और इमाम घर में बैठे इस बात पर मुतमईन रहे कि मेरी नमाज हो रही है तो मेरा रोजा हो रहा है, तो मुझे कोई ताल्लुक नहीं कि मंसूर क्या कर रहा है और हारून क्या कर रहा है। गलत ये ख्याल दुश्मनान अहले बैत, जो इमाम का जुमला है मैं अपने अल्फाज में पेश कर रहा हूं, बार बार कहा गया कि उन्हें जहन्नमी समझो, फासिख समझो, जालिम समझो, फाजिर समझो, लेकिन उन्हें बेवकूफ ना समझना। ठीक है, इमाम ने कहा कि उनको अकलमंद भी ना समझना। तो जिसने रावी ने पूछा जाके मौला से कि मौला फिर मुआविया का तिलका नुकरा वो शैतनत थी, वो मक्कारी थी, लेकिन बहरहाल चालबाजी थी, लेकिन ये मत समझना कि बड़े अहमक बेवकूफ और सादा लोग होते हैं। बेवकूफ आदमी का काम नहीं है हुकूमत चलाना, ना बेवकूफ आदमी को इस तरह इख्तदार मिल सकता। वो उस वक्त तक इमाम मासूम पर, चाहे वो कोई इमाम क्यों ना हो, खाली आका हुसैन नहीं, आका हसन से लेके 11वें तक, उस वक्त तक इन जालिमों ने हमले नहीं किए जब तक कि वो बहुत ज्यादा अपने आप को मजबूर महसूस नहीं किए। उन्होंने देखा कि हमने हर तरह से इमामत को रोकने की कोशिश की, मगर गोशा नशीनी में, मगर मुसल्ले पर बैठकर, मगर नमाज और रोजे के दरमियान इस तरह से इमाम ने माशरे को बदला कि हर एक को अपना इख्तदार खतरे में नजर आया, तब उन्होंने मजबूरी या कैद किया और या फिर देखा कि कैद खाने से भी जिहाद जारी है तो जहर देके शहीद किया। वो बेवकूफ आदमी होता जो फितने को छेड़ देता। ये लोग जो हुकूमत कर रहे थे, देखिए मैं इनको अकलमंद नहीं कह रहा हूं, लफ्ज आ जाए मेरी जबान पर तो मुराद इससे अकल नहीं है, वही शैतानत और मक्कारी। ये हुक्मरान जो थे इतने जालिम, बहुत ही मजबूरी के आलम में इमाम को कैद करते हैं या जहर देते हैं। उनको मालूम है कि इमाम को कैद करना या जहर देना यह हमारे लिए कितना खतरनाक बनेगा, लेकिन जब वो ये देख रहे हैं कि इमाम मुसल्ले पर बैठकर घर के अंदर भी ऐसा जिहाद कर रहे, ये तो चले इनकलाब ईरान के बाद बहुत सारे फवायद के साथ एक फवायद ये कि मीडिया का बड़ा अच्छा इस्तेमाल हो रहा है और ऐसे ऐसे सीरियल और फिल्में हमारे सामने आ रहे हैं कि अब बहुत सारे लोगों को तारीख के ऐसे गोशे पता चले जो मासूमीन के हवाले से भी नहीं मालूम थे। हर इमाम मासूम पे जो सीरियल बन रहा, जहां तक मेरा हाफिजा काम करता है, सबसे पहले आका हसन की जात का इंतखाब किया गया, मौला के हवाले से भी सीरियल बाद में बना, क्योंकि बड़ी मजलूम शख्सियत इमाम हसन की रही इन मानों में कि हमको भी नहीं पता कि सुल्होनामे पे दस्तखत करने के बाद इसी तरह से घर में बैठे बैठे, और जो मुआविया के मीडिया ने इमाम हसन की एक पिक्चर हमारे सामने पेश की, बहुत ही आराम की जिंदगी गुजारना चाहते थे, बहुत ही ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारना चाहते थे, मुआविया से सालाना इतना उनको ग्रांट मिलती थी, इतनी उन्होंने शादियां की हैं, वही हमारे सामने कुछ प्रोपेगेंडा आता। मैं अक्सर एक जुमला कहता हूं, हसन हुसैन में कोई फर्क नहीं है, जितनी हदीसें आका हुसैन के बारे में आई तकरीबन सब में हसन को साथ में मिलाया गया। चुनाचे अगर 41 हिजरा में हुसैन की इमामत होती तो वही कलम हुसैन के हाथ में होता जो सुल्होनामे पे दस्तखत कर रहा, और 61 हिजरा में अगर हसन मुश्तबा की हुकूमत होती तो वही जुल्फिकार हसन के हाथ में करबला में चल रही होती जो हमें हुसैन के हाथ में नजर आई। ऐसा नहीं है कि हसन जिहाद करने से या मैदान में निकलने से घबराते थे, उन्हें आरामदेह जिंदगी पसंद, और हुसैन बहुत ही शजाअत वाले थे इसलिए उन्होंने जिहाद किया, ऐसा नहीं। मासूम की सीरत में कोई फर्क नहीं होता, बदलते रहते हैं अंदाजे कूफी और शामी, दुश्मनों का अंदाज बदलता है। मुआविया यजीद के मुकाबले में ज्यादा चालाक था, इसलिए उसने मैदान में निकल के इमाम हसन का मुकाबला ना किया। ये आप उस सीरियल में देख चुके हैं, और इतनी बात मैंने सिर्फ 5 तकारीर को एक तरह से वाइंड अप करने के लिए कही कि दो बातें जहन में रखिए, खास तौर पर दूसरी बात जो हमारी वो गलत है। पहली बात तो जैसा कि मैंने कहा कि हम जुमला कहते हैं, लेकिन अगर जुमला पलट के कोई हमसे पूछ ले
कि क्या हुसैन किसी मुत्तकी की बयत करते तो हर मोमिन कह देगा हरगिज नहीं, मगर दूसरे के हवाले से बाज मोमिनीन के जहन में भी यह ख्याल है कि इमामत जो है वो गोशा नशीनी को और नमाज और रोजे को इतना पसंद करती कि उसे कोई ताल्लुक ही नहीं है कि जुल्म हो रहा है, लोगों के हुकूक ज़ाय हो रहे हैं, मस्जिद का मजाक उड़ाया जा रहा है, माशरे को तबाह किया जा रहा है, इमाम अपने घर में बैठने को पसंद करते हैं। वो तो जालिम को फिर भी चैन ना आया और जहर दे के शहीद कर दिया। तो यह गलत फहमी तो इतनी ज्यादा है कि यह वजाहत जरूरी थी। और इसीलिए बस वो एक जुमला कि जिससे अब तक की गुफ्तगू का ताल्लुक मेरी चार दिन की तकरीर से होगा, ये बात मैंने वही चार दिन की तकरीर को जहन में रखते हुए कही कि आज आखिरी तकरीर है तो मुकम्मल हो जाए बात। और वो ये कि इसीलिए मैं अक्सर कहता हूं कि आखिर हमारे यहां ये क्या होता कि आका हुसैन जब तक नाना जिंदा है उस वक्त तक के हालात बयान होते हैं, 3 शाबान 4 हिजरी को विलादत से लेकर मां की शहादत तक, और उसके बाद 50 साल का एक गैप आ जाता है और फिर करबला के करीब के वाकयात बयान होते हैं। वो बीच के 50 साल उसमें आका हुसैन का क्या रोल था, स्पेशली जो 11 साल अपनी इमामत के थे। हसन तो 42 हिजरा में दस्तखत किए, 50 हिजरा में शहादत हुई, 8 साल की इमामत। हुसैन की इमामत तो 50 से 61 हिजरा डायरेक्ट इमामत। क्या थे उस वक्त हुसैन, क्या कर रहे थे उस वक्त हुसैन, क्या रोल था आका हुसैन, वो भी हमारे सामने आना चाहिए तो हमें पता चलेगा कि इमामत गोशा नशीनी की, रोहबानियत की, ईसाई पादरियों की तरह की, हिंदू साधु की तरह थी कि बुद्ध मौंग की तरह की जिंदगी को बर्दाश्त नहीं कर सकती। अल्लाह ने इमामत को इसलिए रखा भी नहीं, मुसलसल वह हुसैन का जिहाद रहा। लेकिन हाँ इतनी बात, और यहीं से देखिए रब्त मिल जाएगा आज की तकरीर का भी और जो अब तक 4 तकारीर हुई उसका भी, कि वो जो 10 या 11 साल आका हुसैन के वो भी आप देख ली तो आपको हर चीज नजर आएगी कि तैयारी हो रही है जिहाद करबला के, जिसको हम लोग गोशा नशीनी समझते हैं। और इस्लाम का यहां पे एक बहुत अहम उसूल हमारे सामने आ रहा है, गर्चे मुसलमान के बारे में मशहूर यही कि गोरा पहले सोचता है फिर काम करता है, हिंदू जब काम कर रहा है फिर सोच रहा होता है मैं क्या कर रहा हूं, मुसलमान काम करने के बाद सोचता है कि मैंने क्या कर दिया। तो यह हो सकता है कि वही जॉर्ज बर्नार्ड शाह का जुमला हो, यानी यह जुमला नहीं वो जो उसका जुमला कि जब मैं इस्लाम को देखता हूं तो इतना अच्छा मजहब है कि दिल चाहता है अभी कलमा पढ़, और जब मुसलमानों को देखता हूं तो इतनी बदतरीन कौम है कि दिल चाहता है कभी इस्लाम का नाम भी ना सुनो। इस्लाम अलग है मुसलमान अलग, लेकिन चूंकि इस्लाम इस दुनिया के सामने अलग से किसी मुजस्मे की शक्ल में नहीं रखा है कि उसको जाके देखो, दुनिया इस्लाम देखेगी तो मुसलमानों को देखेगी। तो ये जो एक उसूल बन गया कि मुसलमान काम पहले करता है और सोचता बाद में कि मैं क्या कर बैठा, और ये सही भी है, ये इस्लाम नहीं। इस्लाम में सबसे ज्यादा इस चीज की ताकीद, छोटे से छोटा काम भी हो तो पहले प्लानिंग करो, सोचो और उसके बाद कदम उठाओ। रसूलुल्लाह की हदीस में अक्सर एक जमाने में पढ़ा करता था, लोगों ने कहा हमें ना सुनाइए, कद्दिमिल खुरूज क़ब्लल वुलूद, कहीं किसी जगह भी एंटर होने से पहले एग्जिट का रास्ता पहले देख लो, यानी हर काम के रिजल्ट और कॉन्सिक्वेंसेस देखो फिर वो काम करो। लोग कहते हैं ये हमें ना सुनाइए, ये चोरों को बताइए, तो खैर बहरहाल वो तो एक अलग बात हो जाएगी, लेकिन ये इस्लाम का मिजाज है। बगैर प्लानिंग के काम को इस्लाम कभी पसंद नहीं करता। अब प्लानिंग का मतलब ये है कि ये सोचो कि जो काम अभी कर रहे हो आखिर तक इसके नतायज क्या निकलेंगे। मैं अपने मौजू से इधर उधर नहीं हटा, लेकिन इत्तेफाक से आज ही जो तस्किरा हुआ कि कौसर है और जमजम है और शीरीन है और सलसबील है और पता नहीं क्या क्या, और आज ही गुफ्तगू जो है जरा सी खुश हो रही है, लेकिन आखिरी दिन है, जो आ गए वो तो नहीं जाएंगे, जो नहीं आए 4 दिन मैंने बिला बजा उन 4 दिनों में उनका ख्याल रखा, आज उनको नहीं आना था वो फिर भी नहीं आए। लेकिन जो बात मैं कह रहा हूं वो ये कि सबसे ज्यादा इस्लाम ने इस पर जोर दिया, मौला की वो हदीस, लेकिन बहरहाल वो
ये छोटी छोटी हदीसें मैं पढ़ रहा हूं कि मुख्तलिफ हवाले से, मुख्तलिफ एंगल से यह बात हमको बताई गई कि मौला कहते हैं मुझे इंतहाई ताज्जुब है उस इंसान को जो हर लुकमा हाथ में लेके खाने से पहले यह तो सोचता है कि इसके इफेक्ट उसकी हेल्थ पे क्या हो और यह नहीं सोचता है कि इस लुकमे के इफेक्ट उसकी आखिरत और कब्र में क्या हो। आ गई खबर, आ गई खबर, आ गई जो मैं इस दफा बहुत अवॉइड करना चाह रहा था। भाई आजकल की दुनिया तो बहुत ज्यादा हेल्थ कॉन्शियस है, लेकिन ये जुमला बता रहा कि मौला के जमाने में ये लोग सोचा करते थे। कोई भी खाने की चीज सामने आई, अगर मैं डायबिटिक पेशेंट हूं 10 सवाल करूंगा साहिब खाना से कि भाई इसमें ये शुगर तो नहीं है और फुल क्रीम मिल्क तो नहीं है, और खैर ये सारी चीजें टाइम आपका वेस्ट। ब्लड प्रेशर का मरीज हूं तो बहुत ज्यादा चेक करूंगा कि उसमें सोडियम या नमक या क्या कितना ज्यादा। कोरोनरी डिजीज है तो फिर यह है कि फैट और कौन सा फैट अच्छा कौन सा बुरा, वो सारे सवाल। मौला इसको कंडेम नहीं कर रहे लेकिन कह रहे हैं कि ये क्या तुम्हारी अकल है वन साइडेड कि सेहत के एतबार से तो इतना सोचते हो और ये नहीं सोचते कि जो लुकमा तुम्हारे पेट में जा रहा है हराम है कि हलाल है। वाकान अल्लाह ने इजाजत दी है कि इजाजत नहीं दी है, इसका इफेक्ट कब्र और कयामत में क्या पड़ने वाला। अब ये खाली लुकमे की बात नहीं हुई, पूरा एक लाइफ स्टाइल बताया गया। बल्कि वो हदीस ही क्यों ना पढ़ दूं जो इन जश्न के लिए तो बिल्कुल मुनासिब नहीं, लेकिन फिर भी पढ़ रहा हूं कि जब रावी, जैसा कि मैंने कल कहा था कि अल्हम्दुलिल्लाह करबला की जियारत के लिए मजमा न सिर्फ ये कि बहुत ज्यादा बल्कि हर साल बढ़ता चला जा रहा। कल करबला की जियारत और आका अब्बास की जियारत की बात आई थी तो सद्दाम के टॉपिल के बाद पहला जो अरबईन आया तो 7 मिलियन थे, अब तो 7 मिलियन नॉर्मल शबे जुमा में करबला पहुंच जाते हैं। फिर 7 से 8 हुए, 10 हुए, 15 हुए, 18 हुए, लास्ट ईयर 19 मिलियन। मैं ऑस्ट्रेलिया से आया हूं, ऑस्ट्रेलिया फुल एक फुल फ्लेज कॉन्टिनेंट, एक ईस्ट से वेस्ट तक 3-4 टाइम जोन है उसके अंदर, 6 घंटे की फ्लाइट होती है ऑस्ट्रेलिया के एक शहर से दूसरे शहर। उसकी टोटल कॉन्टिनेंट की पॉपुलेशन 20 मिलियन और 19 मिलियन सिर्फ करबला के अंदर एक अरबईन के दिन पहुंच जाते हैं, इतना सशय कैसे सब आ जाते हैं, यही तो इस्मत और मासूम का इजाज है। तो लेकिन अब ये जो एक तादाद बढ़ती जा रही उसके हवाले से बात कर रहा हूं, जियारत पे तो कल कुछ बात कर चुका हूं, वो ये है कि हम करबला की जियारत तो हमारा असल टारगेट होता, लेकिन करबला जाए और नजफ न जाए, करबला जाए काजमैन न जाए, करबला जाए और सामर्रा ना जाए। सामर्रा की जियारत को आप जाएंगे तो वहां पे इमाम 10वें और 11वें इमाम के जरी और हरम भी है और उसके बराबर वो बेसमेंट या सरदाब भी है जहां 10वें इमाम का घर था और फिर वहीं पे 11वें इमाम की शादी हुई और वहीं पे जमाने के इमाम की विलादत हुई, तो एक रिवायत वहां के लिए पढ़ी जाती है और ये मफातिहुल जिनान में लिखी है जिसको लेकर ही आजकल हर आदमी जियारत करता। जियारत के लिए बेहतरीन बुक जो मानी गई है वो मफातिहुल जिनान, और आप हरम में भी जाएंगे तो जितने कुरान है उतनी ही मफाती आपको बराबर से नजर आएंगे। तो ये रिवायत उसमें लिखी और इसी सामर्रा के बाब में लिखी, जब हम और आप इमाम की जरी की जियारत के लिए इतना तड़पते, जरी इमाम मासूम की जियारत नहीं है, कब्र इमाम की, और कब्र भी जहां जरी है वहां कुछ थोड़ी कब्र, कब्र तो जमीन में 300 या 400 फिट नीचे होती है। 1400 साल में जमीन का लेवल ऊंचे होते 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 आज जहां खड़े होकर हम जरी पे जियारत पढ़ते हैं, कब्र उस जरी के अंदर नहीं, सिर्फ एक जरी है जिस जो कब्र के लेवल की है और वो है नजफ में मौलाए कायनात की कब्र, वो जरी के बिल्कुल अंदर कब्र है, बाकी सब जो है एटलीस्ट 300 फीट डीप जाइए। मगर खाली जरी की जियारत मोमिन को इतना सेटिस्फेक्शन देती, तो जब इमाम खुद बनफ्स नफीज हमारे दरमियान थे और इमाम के चेहरे की जियारत, किस तरह लोग तड़प तड़प के पहुंचते होंगे कि जरी की जियारत में इतना लुत्फ मजा आता। मैं खाली सवाब की बात नहीं कर रहा हूं, सवाब अपनी जगह है, बस ऐसी चीजें हैं जिसमें सवाब बहुत, लेकिन आदमी उसे इस्तेमाल करता है उसमें मजा इतना नहीं होता। 22 रजब के कूंडे हमारे जमाने में होते थे,
मैं कोई हजरत आदम या हजरत नूह का दोस्त नहीं रहा हूं, बहुत पुराना जमाना नहीं। तो मसलन हमारे यहाँ खीर होती थी, अब नहीं होती है। खीर इतनी सी और मीठी टिकिया इतनी सी, लोगों को उसमें टेस्ट नहीं आता। अब छोले होते हैं और चाट होती है और समोसे होते हैं, और अगर आपको भूख लग रही है तो मैं रोक लेता हूं वरना और मसाला हो जाएगा। एक एक तरफ कोने में कुछ मीठी टिकिया और खीर भी होती है कि उसके बगैर नजर नियाज या दस्तरखान नहीं होता। लेकिन ये बाकी इतने आइटम जो हैं जो उससे 10 टाइम्स ज्यादा क्यों आ गए, कि वो सवाब की नियत से चखे जाते हैं, मजे के लिए दूसरी चीजें चाहिए। तो अब यह है कि मजा अलग चीज है, सवाब अलग चीज। बहुत सारी ऐसी गजाएं हैं, तिब मासूमीन पढ़ लीजिए, तिब इमाम रिजा पढ़ लीजिए, इमाम को यह खाना बहुत पसंद था, वो खाना बहुत पसंद था, हम नहीं खा सकते उसको, सिर्फ चखते हैं। सत्तू बहुत पसंद है इमाम को, जौ के सत्तू, हमारी एज का शायद फिर भी इंसान बड़े शौक से उसे पिए। और तो और, तो मैं तो कल भी कह चुका, परसों भी कह चुका, अब तो मुझे लग रहा है कि कहीं ये मेरा अपना सेल्फ प्रोपेगेशन ना हो जाए, हज और जियारत के काफिलों के साथ जाता हूं। अब जमजम की बात हो रही थी, अगर हमारे बरादर मोहतरम ये देख लेते कि आजकल जमजम की कितनी तोहीन की जाती है, किस तरह पैरों में और टॉयलेट में हो। हमारे यहाँ पुराने जमाने में जमजम कम था तो बड़ी इज्जत थी, आज जाके देखिए वहां जमजम का क्या हशर होता। तो शायद वो मेरे लिए लफ्ज़ जमजम इस्तेमाल ना करते, लेकिन कोई और कहता कि हाँ इनका भी वही हशर हो। तो आप अगर आप अपने बच्चे के सामने जमजम रखिए और कोक रखिएगा, सवाब के लिए जमजम पिएगा, मजा उसको उसी कोख में आए, इसलिए कि सवाब अलग चीज है मजा। लेकिन वाकान करबला की जियारत और जरी की जियारत करे, खाली सवाब ही नहीं मिलता है, एक इतना लुत्फ और एक ऐसा रूहानी प्लेजर मिल रहा होता। ये वाली जियारत जरी की, और अगर खुद इमाम सामने बैठे तो मोमिनीन 1400 साल पहले जान को खतरे में डालकर किसी ना किसी तरह खिदमत इमाम में पहुंचते थे। 10वें इमाम सामर्रा में कैद, अलबत्ता 7वें की तरह से जेल नहीं, 4थे की तरह से दमस्कस का कैदखाना नहीं, हाउस अरेस्ट है, घर के अंदर, घर है वही जो बेसमेंट है सरदाबे मुकद्दस, लेकिन चारों तरफ जो है वो मिलिट्री का पहरा है, कोई इमाम से मिल नहीं सकता। एक मोमिन किसी तरह पहुंच गए, अब उसको समझाने का वक्त नहीं है। अगरचे आज मेरा दिल चाहता है कि 3 में से उस घड़ी के इतबार से मजलिस पढ़ूं जो रुकी हुई है 1 घंटे से, है ना? क्यों ना देखें उसको, देखें वो कभी बजाएगी नहीं 10:30। नहीं नहीं, अगर देखें तब भी नुकसान नहीं है। मैंने कहा नहीं, घड़ी तो आगे बढ़ ही नहीं रही, वहीं पर रुकी हुई है, देखिए। अच्छा खैर, खुलासा ये, वो उधर वाली 9:10, तो खुलासा ये है कि पहुंच गया खिदमत इमाम में। वरना खाली ये भी समझाना पड़ता है कि जब इतना सख्त मिलिट्री का पहरा तो कैसे पहुंचा, लेकिन पहुंच गया। इमाम के कमरे में दाखिल हुआ, मफातीहुल जिना की रिवायत, सामर्रा की जियारत के सिलसिले की रिवायत, जैसे इमाम के कमरे में दाखिल हुआ, इमाम हाउस अरेस्ट है, जेल के सेल में नहीं है, बाकायदा तो पूरा कमरा है, घर है, देखा इमाम के सामने कब्र खुदी हुई, इमाम के कमरे में कब्र है जिसमें इमाम 24 घंटे रहते। अच्छा, उसके दिल में ख्याल आया कि हर इमाम को अपनी मौत या शहादत की इत्तला होती है, पहले से प्रिपरेशन होती है, शायद इमाम की शहादत का वक्त करीब आ गया, यह ख्याल दिल में आया, रोने लगा। अच्छा, इमाम ने तो पलट के देखा भी नहीं कौन आया है, दरवाजा उधर था, क़िबला डायरेक्शन ये था, इमाम बैक करके बैठे, मगर फौरन उसका नाम लिया, आए फुला इब्ने फुला, जो ख्याल तेरे दिल में आया ये गलत ख्याल है, अभी मेरी मौत का वक्त नहीं आया, बहुत वक्त बाकी। पहले तो घबरा गया कि इमाम ने तो पलट के भी नहीं देखा, मेरा नाम भी लिया, मेरे बाप का नाम भी लिया, मेरा दिल का ख्याल भी पहचान लिया, फिर एकदम उसको पता चला कि हाँ, इसीलिए तो सारी दुनिया को छोड़ के इस दरवाजे पे झुकता हूं, कि इमाम है जो दिल की बातें भी जानते हैं, इमाम है कि जिनको जरूरत नहीं है कि आंख ही से किसी को देखे। इमामत की बसारत तो ऐसी है कि सिफीन की लड़ाई में अगर मालिक अश्तर ने 999 मारे और अली की तलवार से 1000 मारे गए, और मालिक ने सोचा कि सिर्फ 1 का फर्क है, तो क्या कहा था मेरे मौला ने, ये 1 का फर्क नहीं है, तेरे सामने जो आया तलवार से मारा गया, मेरे सामने जो आया कयामत तक पहले यह चेक किया गया कि इसकी नस्ल में कोई मोमिन तो पैदा होने वाला नहीं है। मैदान जंग रात के अंधेरे में अली की तलवार चल रही है और हर हर दुश्मन की भी नस्ल को देख रही। यहां 2 जुमले,
एक जुमला यह है कि मौला ने कहा मैंने कयामत तक पहले उसकी नस्ल को देखा, एक यह है कि मैंने उसकी 40 पुश्तों को देखा। अच्छा, इससे कोई फर्क पड़ता है? एक थोड़ा सा फर्क पड़ता, लेकिन चूंकि इस साल में जो तकारीर कर रहा हूं वो 15 शाबान की मुनासिबत से नहीं, 40 पुश्तों के लफ्ज को लेकर बाद लोगों ने कैलकुलेशन की कि मौला ने 40 कहा था, इसका मतलब यह है कि 40th पुश्त के बाद जो है वो दुनिया से कुफर खत्म हो जाएगा, सिर्फ मोमिन ही मोमिन रहेंगे। तो 40 जनरेशन कितने सालों में होती है, उतने सालों में इमाम आएंगे। ये एक बड़ी दिलचस्प कैलकुलेशन, और ये एक अलग टॉपिक है जो ऑलरेडी टॉपिक मैं छेड़ चुका हूं, वो कंप्लीट नहीं हो रहे। लेकिन मैंने कहा कि बाज औकात इतने से फर्क से भी रिवायत का नतीजा अलग हो सकता, वो अपनी जगह। तो अब इमाम ने पीछे मुड़ के भी देखा नहीं, नाम लिया, बाप का नाम लिया, दिल का ख्याल बताया, तो रावी ने कहा मौला अगर आपकी शहादत का वक्त नहीं तो ये कब्र क्यों? अब जो जवाब इमाम दे रहे अपने लिए दे रहे, जो मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम जो आया है तथीर की तहारत की सनद लिए हुए है, ये जवाब अपने लिए नहीं आ रहा है इमाम की जबान पे, है हमारे लिए। क्योंकि ये भी बिल्कुल वाज़े कि इमाम का जवाब मुतवक्किल को थोड़ी सुने, इमाम का जवाब हारून और मामून को थोड़ी सुने, इमाम का जवाब तो मोमिन ही सुनेगा। इमाम ने कहा यह कब्र इसलिए कि मैं जिंदगी में कोई काम अंजाम दूं पहले अपने आप से पूछ लूं कि इसका कब्र में फायदा है कि नुकसान। अगर एक काम मेरे सामने आ गया बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा, लेकिन मेरे ईमान ने बताया कि कब्र में इसका नुकसान, काम छोड़ दो। एक काम आया भी बहुत बुरा लग रहा लेकिन मेरे दिल ने कहा कि कब्र के लिए फायदेमंद है, वो काम कर। एक औरत को हिजाब करना अभी बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन कब्र में ये फायदा देगा कि नुकसान? पता चला दुनिया में तो बड़ी तारीफें होंगी, जिस महफिल में जाएंगे ख्वातीन सवाल पूछेंगी कि बहन ये ड्रेस कहां से खरीदा, हमें भी मंगवा दो जब पाकिस्तान जाना, लेकिन कब्र में जाके जब फरिश्ते सवाल करेंगे छोड़ दो। और ये पता चला, अब ये मैं बहुत स्ट्रांग एग्जाम्पल दे रहा हूं जो ज्यादा मैं इंडिया और पाकिस्तान में देता हूं, आप तो यहां आ ही गए, और वो ये कि किसी को दुनिया के किसी बेहतरीन मुल्क की नेशनलिटी मिल रही है, सिटीजनशिप हर एतबार से बेहतर है, लेकिन पहले सवाल करो कि ये कब्र में तो कहीं मेरे लिए नुकसान दे नहीं। अगर पता चला कि इसके नतीजे में जनरेशन लॉस्ट हो जाएंगी, और दीन और ईमान जो वालिदैन ने हम तक पहुंचाया हम अपनी तीसरी जनरेशन तक नहीं पहुंचा पाएंगे, कब्र में जवाब देना पड़ेगा, छोड़ दो वो चांस, मिस करो वो अपॉर्चुनिटी, ठोकर मार दो कि नहीं जाना वहां पर। इमाम ने कहा कब्र इसलिए है कि हर चीज का क्राइटेरिया मैं कब्र को बना रहा हूं। जरा सा ऐसा लगा कि मैं जश्न के मौजू से हटा, अब तक तो जश्न पर ही बात हो रही थी, ये सिर्फ 2-4-5 मिनट, और हार्ड लग उन मोमिनीन की जो अभी आए। अब नजर नकवी साहब देखेंगे तो इत्मीनान हो जाएगा कि मोमिनीन आ गए, शायद उन्हीं का ऐलान सुन के इंटरनेट बंद करके लोग ये पहुंचे। लेकिन खुलासा ये है, खुलासा ये है कि ये जो बीच की एक गुफ्तगू आई, मैं नए मजमे को बता रहा, इससे पहले मैं आका हुसैन के मिशन पे बात कर रहा था जो जश्न का मकसद, ये छोटी सी बात, ये टॉपिक से रिलेटेड है लेकिन जिमनन आ गई बात तो मैंने जरा फैला दी कि ये मोमिन को उसूल दिया गया हर चीज में बहुत लॉन्ग टर्म प्लानिंग करना। और इसीलिए इस्लाम के अहम तरीन मुस्तहबात में ये कि आदमी अपनी जिंदगी के अंदर अपनी कब्र को तैयार करके रखे, आदमी अपनी कब्र खरीद, बल्कि कुछ इलाकों में तो जहां कब्र का अलॉटमेंट भी हो जाता तो वहां तो लोग महीने में या हफ्ते में एक दिन जाके कुछ देर कब्र में आराम करते। ये तो बहरहाल आस्किंग टू मच हो जाएगा, इसको छोड़ दो। अब मुझे पता चला कि मासूम के प्रोजेक्ट के अंदर ये कब्र का भी एक प्रोजेक्ट, और इतना सस्ता है मुझे भी यकीन नहीं आ रहा, इसलिए कि बहरहाल अब आपको मालूम है कि मैं फिलहाल पाकिस्तान में नहीं हूं, ऑस्ट्रेलिया में। हमारे यहां भी 1,500 से 2,000 डॉलर कब्र, जबकि जमीन बहुत है हमारे पास, पूरा कॉन्टिनेंट सिर्फ 20 मिलियन आदमी, जमीन कोई मसला नहीं है, लेकिन अब ये बता रहा है कि 500 डॉलर में कब्र। और मुझे शिकागो की बात नहीं पता, लेकिन कुछ ऐसे भी इलाके नॉर्थ अमेरिका में थे कि जहां टोटल अगर 500 कब्रों को 500 डॉलर से मल्टीप्लाई करें, ये गालिबन 2-2.5 लाख डॉलर का फुल प्रोजेक्ट होगा। मैंने ऐसे प्रोजेक्ट भी इसी में देखे, एक आदमी ने खड़े होकर कहा कि मैं सब की तरफ से ये सारी की सारी कब्रें खरीदता हूं, ये सारा प्रोजेक्ट खरीदता हूं, फिर आप दे दीजिए मोमिनीन को 2-2.5 लाख डॉलर। यहां कुछ ऐसे लोग हैं, मुझे पता है वो मेरी मजलिस में को थोड़ी आएंगे, उन्हें तो पता है ना कि कौन मौलाना पढ़ रहा है और कितनी ड्राई मजलिस पढ़ रहा है, लेकिन
जो बाकी जो बजट आ रहा है $500, तो मुझे तो लग रहा है कि वाकई एक बेहतरीन मौका मिल रहा है। ये इस्लाम की अहम तरीन इबादतों में है। एक रावी ने पूछा भी था कि मौला, फारसी का एक शेर है और मैं शेर व शायरी का आदमी तो हूं नहीं, तर्जुमा पढ़ देता हूं, जिसमें कहा गया कि अरे खुदा ये तूने क्या हुक्म दिया, एक तरफ तू कह रहा है कि दरिया में पैर डालो और फिर कह रहा हो पैर गीले भी ना होने पा, दुनिया में भेजा शैतान को भी भेजा, गुनाह भी इस दुनिया में है और फिर हमसे कहा जा रहा है गुनाह ना करो, ये तो दुनिया में भेजता ही नहीं, वहीं जन्नत में रखता तो यकीनन हम गुनाह ना करते या शैतान को पैदा ना करता। अब बात बहुत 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 लंबी हो रही है, इसलिए मैं मुख्तसर करता हूं, घड़ी ना देखूं लेकिन कैलेंडर तो देखूं ना, ऐसा ना हो कि ये फिर दिनों के हिसाब से तकरीर हो। तो बहुत ही मुख्तसर बात, रावी ने कहा मौला गुनाह से बचने का बेहतरीन तरीका क्या, कहा अपनी कब्र तैयार करो, कब्र पे गौर करते रहो, अपने घर में कफन तैयार करो और वहां रखो। बहुत से लोगों के ने कफन खरीदा, बुजुर्ग का इंतकाल हो गया, वो कफन ढूंढा जाता है, कफन मिलके नहीं देता, कहां रखा था। तो 30 साल पहले करबला गए थे, कफन खरीद के लिए आया, पता नहीं कहां पे रखा हुआ। कफन वहां रखो जहां तुम्हारे रोजाना पहनने के ड्रेसेस हैं, कि जब कभी वार्डरोब खोलोगे बार बार कफन पे निगाह पड़ेगी और ख्याल आएगा असल लिबास तो ये। और वसीयत नामा अपने तकिए के नीचे तैयार रखो, ताकि हर रात को जब बिस्तर पे सो तो याद आ जाए कि एक दिन मरना। तो खुलासा यह कि यह इस्लाम की बेहतरीन इबादतों में से है। प्रोजेक्ट का तस्करा तो बीच में आ गया, असल बात यह थी कि कब्र कफन ये सब इस्लाम की वो जो बहुत ही अहम एक इबादत, हमेशा लॉन्ग टर्म प्लानिंग, जो काम भी करो ये सोच के करो। जो पहली तकरीर में एक जुमला मैंने जश्न के हवाले से कहा, शादी कर रहे ये सोच के न करो कि मैं अपने लिए बीवी ला रहा हूं, ये सोच के करो मैं अपने बच्चों के लिए मां ला रहा हूं। क्या ये खातून वो इनमें सलाहियत है कि मेरे बच्चों की मां बन सके, देखिए वहां सोच के इंसान को ये वाला कदम उठाना। और ये इस्लाम में हर जगह है, चुनांचे अभी तकरीर खत्म हो, फिर ये कि तबर्रुक है, इमाम ही काम खाते हैं, इमाम ही की नजर, फिर वापस जिन लोगों को इंटरेस्ट है, मैं जबरदस्ती मजमे को बिठाने का आदी नहीं हूं, तो जिनको इंटरेस्ट है वो वापस आएंगे, कुछ फिकी मसाइल होंगे। लेकिन एक छोटी सी बात कि कोई इस्लाम में शरीयत का अमल नहीं है जब तक कि पहले नियत करना है फिर अमल करना, पहले सोचना क्या कर रहे हैं। भाई इत्तेफाकन आप गए बाथरूम के अंदर, गए आपने एक नॉर्मल गुसल ले लिया और उसके बाद एकदम ख्याल आया कि अरे मैंने मैयत को भी टच किया था, गुस्ले में से मैयत भी करना था और मैंने अभी अभी पूरा बाथ वैसे ही लिया शावर जो गुसल का तरीका है, तो इसको मैं गुसल क्यों ना बना दूं। नहीं, पहले नियत करना थी फिर गुसल करना था। अगर उस वक्त जहन में ख्याल नहीं था, एक सुन्नत रोजे के मसाइल छोड़ के हर इबादत का यही मसला, पहले सोचना है कि क्या कर रहे हो फिर वो अमल करना है। अगर अमल कर लिया और फिर एकदम वैसे आप बैठे थे, 2 रकअत नमाज आपने पढ़ ली, फिर एकदम याद आए कि अरे आज हमारी फजर की नमाज भी कजा हो चुकी है, इसको फजर बना डाल, खत्म होने के बाद ये नहीं चलेगा, बीच में ये नहीं चलेगा, शुरू में नियत कर लेना। तो वुजू और गुसल से लेके कब्र तक ये पूरा एक फलसफा है इस्लाम का, कि हमेशा ये सोचो कि जो काम कर रहे हो प्लान करो कि इसका रिजल्ट कहां तक जाएगा। करबला तारीख इंसानियत का इतना अहम वाकया, इसकी प्लानिंग बहुत पहले से शुरू हुई, आका हुसैन की इमामत के 11 सालों के, आका हसन की इमामत के 8 साल, वो कोई मुसालहत यजीद से या मुआविया से नहीं हुई है, वो करबला की प्रिपरेशन के लिए टाइम लिया गया। यहां पे एक जुमला मैं कह देता हूं जो 15 शाबान का, और इमाम जमाना जो अभी तक जाहिर नहीं हो रहे हैं वो हमें प्रिपरेशन का टाइम दे रहे हैं कि इसमें प्रिपेयर्ड हो जाओ फिर मैं जाहिर होता हूं। फिर ये अब आप 15 शाबान को हुज्जतुल इस्लाम मौलाना हनीफ शाह साहब से सुनेंगे बयान, मैं तो वापस अपने असल उनवान पे आता हूं। तो अब ये जो करबला की मुख्तलिफ हवाले से तैयारी, जिसमें एक जुमला हमारे यहां वाकन मशहूर कि जब आका जब मौला अली उम्मुल बनीन से शादी, उसमें तो वाजे तौर पे हर एक को ये बता दिया कि देखो ये शादी सिर्फ करबला के लिए हो रही, लेकिन वो आका अब्बास की विलादत से हटकर करबला की तैयारियों में ये सब चीजें शामिल, एक 8 साल हसन की इमामत, 11 साल आका हुसैन की करबला से पहले की इमामत, आम लोगों को तैयार किया जा रहा, और दूसरी जानिब खानदान में भी तैयारियां हो रही। जहरा जब मैदान मुबाहिला में जा रही
तो एक बार ज़ैनब को तैयार किया जा रहा करबला के लिए कि जब वक्त पड़ेगा तो फातिमा जैसी हिजाब करने वाली घर से निकलती है, तुम्हें भी घर से निकलना। शहजादी फातिमा के हिजाब के हवाले से मरहूम मौलाना कब्बन साहब यानी कल्बे हुसैन साहब अल्लाह मकाम में जुमला कहा करते थे कि हिजाब ए सैयदा, पहली मजलिस जहन में रखकर आप ये जुमला सुनिए। पहली मजलिस क्या थी कि शहजादी जो हिजाब करती है हमारी औरत से वो हिजाब नहीं मांगती, वो 100 में 100 पे अमल करती है, हमारी औरतों से 33 या 30 मांगती। तो ये जो मैं बता रहा हूं आप ये ना कहें कि ऐसा हिजाब तो आजकल पॉसिबल ही नहीं, जब पॉसिबल था तब भी ये हम पर वाजिब नहीं किया गया। मौला अली अगर हर रात को 1000 रकत नमाज पढ़ेंगे तो हमसे खाली 17 या 51 मांगेंगे, हमसे नहीं कहेंगे कि 1000 रकत नमाज पढ़ो। तो खैर खुलासा यह है कि शहजादी का हिजाब कि मैदान मुबाहला में भी निकली तो इस तरह की आगे रिसालत है और साथ साथ पीछे इमामत है, दरमियान में किस्मत और तहारत का मुजस्मा ज़हरा, यानी चलती भी है तो इस तरह से कि पहले रसूल के पैर का निशान आता, उस पर फातिमा के पैर का निशान आता, उस पर अली के पैर का निशान आता, फातिमा के पैर का निशान भी जमीन की मखलूकात से छुपाया जा रहा रिसालत के पैर के जरिए से, आसमान की मखलूकात से छुपाया जा रहा इमामत के पैर के निशान के जरिए से, कि जहरा के कदम का निशान भी छुपाया जाएगा। लेकिन दीन को जरूरत पड़ेगी तो जहरा मैदान में आएगी। ये करबला की तैयारी, करबला की तैयारी है कि ज़ैनब तू कितना ही हिजाब करने वाली क्यों ना हो, दूसरी तकरीर जनाब ज़ैनब का हिजाब आ गया, कितना ही हिजाब करने वाली क्यों ना हो लेकिन करबला में जरूरत पड़ेगी। तो इसी बगैर हिजाब के आलम में बाजार और दरबारों में खुतबे देके यजीदियत को हिलाना, और चूंकि ये नुक्ता तफसील से आ चुका, और उसी तैयारियों करबला की उन्हीं तैयारियों में खुद आका हुसैन, तीसरी तकरीर आका हुसैन की विलादत के लिए पैगाम मेरा करबला का भी, और करबला के पार्ट 1 का भी, और करबला के पार्ट 2 का भी। करबला का पार्ट 2 जो ज़ुहूर इमाम के बाद होने वाला, देखिए सारी तकारीर का एक एक जुमले में खुलासा करते। और अली अकबर जिनकी विलादत की मुनासिबत से आज की तकरीर, ये इस हवाले से करबला की तैयारी कि जैसे एक बार किसी ने मोहम्मद हनफिया से पूछा था कि तुम्हारा बाबा हर जंग तुम्हें भेज देता है, हसन और हुसैन को क्यों नहीं भेजता? तो जवाब यही था ना कि हसन और हुसैन तो रसूल के बेटे हैं, बाबा का बेटा तो मैं हूं, जिस तरह मेरा बाबा हमेशा रसूल की हिफाजत करता था उसी तरीके से मेरी जिम्मेदारी है कि मैं रसूल के बेटों की हिफाजत करूं। तो उसी चीज को आगे बढ़ाई, हुसैन रसूल के बेटे, हुसैन का भी एक बेटा करबला में होना चाहिए जो हुसैन को करबला के जिहाद में हुसैन का पार्टिसिपेशन देगा। अली का नायब अब्बास मौजूद है, फातिमा की नायब ज़ैनब कुबरा मौजूद है, तो हुसैन का नायब कौन? सज्जाद नहीं? सज्जाद तो वही इमामत होने के एतबार से रिसालत का नायब बनेगा। अच्छा एक जुमला यहां रुक कर बिल्कुल मौजू से हटके कह, आप हजरात का शुक्रिया जो कल की मजलिस में थे, कल एक की मजलिस में मुझसे एक स्लिप ऑफ टंग हो गई। देखिए गलतियां दो होती हैं, एक तो लैक ऑफ नॉलेज की वजह से और एक स्लिप ऑफ टंग की वजह से। असमझदार मजमा समझ जाता है कि ये वाली गलती खतीब ने अपनी जिहालत की वजह से की है कि वो जल्दी के अंदर वो जबान पर ये लफ्ज आ गए। तो आप में से मजलिस के दरमियान कोई नहीं बोला जबकि गलती आप पकड़ रहे थे, तो इसीलिए कि आप खुद भी समझ रहे थे कि मैं जाहिर मुतलक जिहालत में तो बहुत गलतियां करता हूं लेकिन कल वाली मिस्टेक, तो जो लोग कल थे उनको भी मैं बता दूं, और जो 150 आदमी इंटरनेट पे कल बैठे थे, अगर आज भी वो 150 बैठे हुए हैं तो, और वो ये है कि बार बार एक लफ्ज मेरी जबान पे गलती से आ गया कि जनाबे शहरबानो इमाम हुसैन की मां, इमाम हुसैन की बीवी फातिमा ने यह कह के तैयार किया तू मेरे हुसैन की दुल्हन बनने वाली, और चौथे इमाम की वालिदा। अब चूंकि मासूम या शिकागो में जो कैलेंडर चलता है उसमें चौथे इमाम की विलादत जमादुल उला में आप लोग मनाते होंगे, लेकिन बाकी सारी दुनिया में चूंकि 5 शाबान चौथे इमाम की विलादत होती, और इतने सालों से मैं शाबान की तकारीर कर रहा हूं कि खुद बखुद चौथे इमाम के हालात 5 शाबान की तकरीर में दिमाग में होते, यानी तरतीब ये चलती है, 3 को इमाम हुसैन, 4 को हजरत अब्बास, तीसरी तकरीर में चौथे इमाम।
तो एक ये स्लिप ऑफ टंग हो गई थी, वो जनाबे शहर बानो, और आप सुन रहे थे, आप समझ भी रहे थे कि गलत पढ़ा जा रहा, लेकिन आप ये भी समझ रहे थे कि ये गलती इसलिए नहीं है कि मौलाना को इतनी सी बात नहीं पता, ये जबान पे गलती से एक लफ्ज आ रहा। फिर मेरी एक जिम्मेदारी थी कि स्लिप ऑफ टंग से ही इसकी इसलाह कर दूं। और ये कि बहरहाल बाज औकात इतने मोहब्बत करने वाले मोमिनीन और मोमिनात मिलते हैं कि मैं डर भी जाता हूं, घबरा भी जाता हूं। 78 में मैंने खारदर में एक मजलिस पढ़ी थी, शैतान का इंटरव्यू, वो कई तरह से फिर पढ़ा। उसमें जो पहली तकरीर थी वो था, वो शराब के हवाले से था, क्योंकि शैतान भी कहता है कि आज तक शराब और म्यूजिक और बेपरदगी से ज्यादा मेरे काम आने वाला कोई टूल नहीं बना, ये बेहतरीन चीज मेरे लिए बनाई गई। चुनाचे पूरी तकरीर शराब पे थी, शराब हराम, शराब का ये गुनाह, शराब के ये कोड़े, शराब की ये सजा। लेकिन बस 76, उस वक्त तक मैं डायबिटिक भी नहीं था, उस वक्त तक बीमारियां भी नहीं थी, लेकिन इंसान इंसान है। पूरी तकरीर में शराब की जगह लफ्ज पानी आता रहा कि पानी हराम है, पानी पीने का इतना नुकसान है, पानी पे इतने कोड़े पड़ेंगे, पानी पे फरिश्ते इस तरह आजाब देंगे, पानी पे फिजारे कब्र होगा, पानी पीने पे ये होगा, पानी पीने, पूरी एक घंटे की तकरीर। लेकिन मजमा खूब समझ रहा था कि मौलाना को कहना शराब था, पहली दफा लफ्ज शराब आ गए, गलती से ये पानी की बात कर रहा। मगर जब पता चला, एक साहब ने बताया कि उनके माँ ने पानी पीना बंद कर दिया, मौलाना ने कहा पानी हराम है तो सही कहा। मैंने कहा अल्लाह अल्लाह, इतनी मोहब्बत है मुझे नहीं चाहिए। और ये तो अभी 4 साल पहले की बात है, मक्का मुकर्रमा में अम्मारे यासिर की वालिदा जनाबे सुमैया की कब्र, और बहुत कम लोगों को मालूम, और बिल्कुल गेट 79 के सामने, मक्के के हरम का गेट 79। गरचे ये कहने की जरूरत नहीं क्योंकि मदीने की मस्जिद में तो गेट ही टोटल 74 है, 79 तो है ही मक्के के खाने काबा का गेट, उसके बिल्कुल सामने बहुत मशहूर बहुत अहम कब्रिस्तान, जिसकी दो हिस्ट्री है। नंबर एक, ये वो कब्रिस्तान है जिसमें अरब के लोग अपनी बच्चियों को जिंदा दफन करते हैं, ये वो कब्र। और जनाबे अम्मारे यासिर की मां सुमैया जिन्हें अबू जहल बरछी से शहीद किया, जो इस्लाम में पहला खून देने वाली हैं, वो यहां पे दफन। बिल्कुल कब्रिस्तान से मिला हुआ हमारा होटल था, मसर्रा होटल, जिसमें अमेरिकन और यूरोपियन ग्रुप भी बहुत ठहरते और हम लोग भी ठहरते थे। वो होटल जो था ना, वो अजीबोगरीब तरीके से बना था, इसलिए प्लॉट बड़ा टेढ़ा मेढ़ा था, उसके हर कमरे से अलग क़िबला डायरेक्शन बनता था, जैसे पेंटागन या हेक्सागन या मुसम्मन बिल्डिंग होती है, कि ये कोना है, कि ये कोना। तो जब काफिला पहुंचता है, पहला सवाल लोग यही करते हैं कि मौलाना इस बिल्डिंग में क़िबला किधर है। मैं अपने कमरे से देखा, सामने खाने काबा नजर आ रहा है, सामने। मैंने कहा क़िबला इधर है। अब शुरू कर दी लोगों ने नमाज, कोई विजिटर आए किसी खातून के पास, जद्दा से बहन होंगी मिलने आई, देखा कि क़िबला उनकी खिड़की से इधर नजर आ रहा, वो नमाज इधर पढ़ रहा। घबरा के कहा कि भाई ये तो कोई खाली क़िबला नुमा या किसी मैग्नेट की या आईफोन वगैरह की बात नहीं, आंख से ये खाना काबा नजर आ रहा, आंख से तुम नमाज इधर पढ़। कहा मौलाना ने इधर कहा था तो हमको तो मौलाना को फॉलो करना है। मैंने कहा अल्लाह अल्लाह, ऐसा फॉलो तो मर्जे को भी करना जायज नहीं है, ऐसा फॉलो सिर्फ इमाम को कर से। हाँ, इमाम अगर कह दे खाना काबा इधर है, नमाज इधर पढ़ना है, हम पढ़ें। ये जो मोहब्बतें मिल जाती हैं, और ये इमामत का हमारा अकीदा। सही बुखारी की तो वो हदीस है ना कि जब रसूल खुदा मदीने पहुंचे तो मक्के के अंदर एग्रीकल्चर नहीं थी, ना कल्चर था ना एग्रीकल्चर था, तो मदीना जो है वो एग्रीकल्चर सिटी, खास तौर पे खजूर, खजूर में मेल और फीमेल होता है, पौधे में भी उसको मिलाते हैं तो खजूर पैदा होता। अल्लाह के रसूल जब पहली बार मदीने में गए, ये बुखारी की हदीस, तो देखा कि मदीने वाले मेल और फीमेल खजूर वो मिला रहे हैं, तो पैगंबर ने कहा ये क्या नॉनसेंस काम। कहा कि या रसूल अल्लाह, खजूर इस तरह पैदा होती है। कहा अल्लाह ने तुम्हें अकल नहीं दी, पौधों में या फलों में ये क्या करो, छोड़ दो इसको। छोड़ दिया उन्होंने। मदीने में एक भी खजूर उस साल पैदा ना हो, मदीने की सारी इकोनॉमी खजूर है। अब लोगों के बच्चे भूख से तड़पने लगे, लोग भूख से मरने लगे। आए रसूल के पास, कहा या रसूल अल्लाह, रोजी की कोई दुआ बताई। अब पैगंबर ने देखा सारा शहर एक साथ आ रहा। कहा कि क्या हुआ भाई, तुम लोगों की खजूरें इस साल नहीं बिकी। जवाब दिया, बिके तो जब पैदा हो तो खजूरें इस साल पैदा नहीं हुई। क्यों पैदा नहीं हुई? कहा कि आपने मशवरा दिया था, हमें पता था कि गलत मशवरा, लेकिन आप कह रहे हैं तो हमने अमल किया।
पैगंबर ने कहा कि मैं इंसान हूं, बड़ी मिस्टेक करता रहता हूं, मेरी हर बात को न माना करो, जब मैं तुम्हें कुछ बताया करूं तो पहले अपने तजुर्बे और अपनी अकल से गौर करो, समझ में आए तो अमल करो, वरना ऐसा ही नुकसान होगा। जो रसालत हमारे पास है, जो इमामत हमारे पास है कि 40 के खाने को हाथ लगा दें तो इतनी बरकत होगी कि 4000 खाएंगे पता ना चलेगा, अगर खुश्क कुएं में लुहाबे दहन डाल देंगे तो इंतहाई ठंडा और मीठा और खुशगवार पानी निकलेगा, सूखे दरख्त के करीब से जाएंगे वो सरसब्ज हो जाएगा। ये रिसालत हमारे पास नहीं है कि सारा शहर इसलिए फाका करके मरेगा कि पैगंबर के मशवरे पर अमल किया और रसूल कहे मेरी हर बात न मानो। अलबत्ता ये फार्मूला बाद मोमिनीन ने भी कबूल कर लिया, अकीदा तो नहीं है लेकिन मौलाना दाढ़ी क्यों रखे, इसका कोई साइंटिफिक फायदा बताइए भाई, ये पैगंबर की हदीस है? नहीं, खैर वो हदीस होगी लेकिन कोई साइंसदान भी ये कहता है कि नहीं? आखिर म्यूजिक जैसी अच्छी चीज क्यों हराम? हमने कहा छठे इमाम की हदीस है, नहीं मौलाना हदीसों को छोड़, आज की साइंस तो कहती है कि म्यूजिक के जरिए से तो बहुत सी बीमारियों का इलाज हो सकता, ये क्यों हराम? आखिर हम सुअर का गोश्त क्यों छोड़ते हैं? आखिर हम रेड वाइन भी ना पिए, जो सुना स्टमक के लिए बहुत अच्छी है, हार्ट की बात बीमारियों के लिए शराब को रेकमेंड किया जाता है, हमारे यूपी में बच्चों को बचपने में ब्रांडी पिलाई जाती थी कि सीना बड़ा मजबूत होता। अब ये जो सही बुखारी से रिसालत का कंसेप्ट आया, हंसने वाले मोमिनीन भी प्रैक्टिकल लाइफ में उसी पे अमल करते हैं। ये जो रसूल ने कहा वो ठीक ठीक है, इमाम ने कहा ठीक है, लेकिन अल्लाह ने कॉमन सेंस भी तो दी है ना, उनकी हर बात तो नहीं मानेंगे ना, हो सकता है गलत बात हुई, लेकिन ये तो कहीं और हम चले गए, वापस में आता हूं कल की गलती की इसलाह करते हुए। लेकिन वो बात क्या चल रही थी जनाब शहरबानो, वाका हुसैन की दुल्हन बनी, वो सज्जाद पैदा हुए जो करबला का पूरा जिहाद हुसैन ने किया, तो करबला को बचाने वाला जिहाद सज्जाद ने किया, मगर जनाब शहरबानो का इंतकाल चौथे इमाम की विलादत के फौरन बाद हो गया था। अब हुसैन की दूसरी शादी के लिए तलाश शुरू हुई लड़की, वे गलती की इसलाह करते हुए भी मैं रहा अपने टॉपिक के ऊपर, अब लड़की की तलाश शुरू हुई। हमारे यहां मौला अली की बीवी की तलाश बहुत पढ़ी जाती है, हक भी है पढ़ी जाए, जनाब अकील उम्मुल बनीन सारा वाकया मैंने कल पढ़ा। अब उस अंदाज से दूसरी तलाश शुरू, अब हुसैन, अब अली नहीं, अब हुसैन, सज्जाद इमाम वक्त, सज्जाद को करबला में शहादत नहीं देना, सज्जाद को करबला के अंदर से कूफे और शाम में जाके करबला बचाना, करबला का एक शहीद चाहिए जो हुसैन को रिप्रेजेंट करे। और जैसा कि मैंने कल कहा कि अरब में हुस्नो जमाल के एतबार से बेहतरीन कबीला माना जाता था कबीला बनू सकीफ, हर कबीले में अच्छे और बुरे लोग होते, मुख्तार इसी कबीले के थे। अब तो माशाल्लाह आपने मुख्तारनामा देख लिया और पूरी हिस्ट्री समझ में आ गई, समझदार मजमा एक जुमला कहने की जरूरत तो नहीं है लेकिन फिर भी कह देता हूं कि ये जितनी सीरियल जब बनाई जाती है, जब ये सीरियल की शक्ल इख्तियार करती तो बहरहाल टेलीविजन के या फिल्म के या ड्रामे के कुछ रिक्वायरमेंट है, थोड़ा बहुत, बहुत थोड़ा, बहुत ही, ऐसा कोई मेजर चेंज नहीं लेकिन माइनर चेंज हिस्ट्री में करना पड़ता। तो मुख्तारनामा देखें कि मासूमीन की जो सीरियल है कि असहाबे कहफ की या जनाबे यूसुफ की, उसमें कहीं कहीं कुछ ऐसी बातें हैं जो मिंबर पर आप दूसरे तरीके से सुनेंगे। तो हर समझदार आदमी जानता है, आप तो ऐसी मैं मिसाल देने जा रहा हूं जो मिंबर की तौहीन है, कि यहां पे जो भी बेस्ट सेलर नॉवेल होगा फिर उसकी फिल्म बनेगी हॉलीवुड, लेकिन थोड़ा सा चेंज करना पड़ता, वो तो फिक्शन है, फैक्ट तो चेंज नहीं होने चाहिए लेकिन थोड़ा थोड़ा। ये इसलिए मैंने कहा कि बाद लोग ये सवाल मेरे पास लेके आते हैं, मौलाना आपने मुख्तारनामे में ये पढ़ा है, सीरियल में ये दिखाया गया, तो वापिस आ जाइए कि मुख्तारनामा, जनाब मुख्तार इसी कबीले बनु सकीफ के थे और कायनात की तारीख के बदतरीन जालिमों में से भी एक इसी कबीले का है, हज्जाज इब्न यूसुफ। अलबत्ता दुश्मनान अहले बैत वो हैं कि हम कह तो देते हैं कि फला के बेटे हैं, फला कबीले से हैं, अक्सर का नामो नसब साबित नहीं है, तो वापस असल बात पे, कबीला बनु सकीफ हुस्न जमाल के लिए बहुत मशहूर था। और अब बहुत एहतियात की मंजिल आई है, अबू सुफियान इस्लाम का कितना बड़ा दुश्मन, मैं तो अरब दुनिया में बहुत जाता रहता हूं,
तो गैर शिया अरब भी कहते हैं कि मौलाना, खैर वो लफ्ज मौलाना तो नहीं कहते, कि ये माविया और अबू सुफियान अगर इस्लाम में ना होते ना तो कितना अच्छा होता इस्लाम। हमारे यहां इंडिया पाकिस्तान में बहुत तासुब है, आप एक लफ्ज इनके खिलाफ नहीं बोल सकते। मुआविया साहब तो खालुल मोमिनीन, मोमिनों के मामू कहलाते हैं, हमें अपने किसी मामू को नहीं पता, लेकिन खालुल मोमिनीन ये लकब है उनका। अब मौजू के अंदर रह के बात कर रहा हूं, इधर उधर नहीं जा रहा हूं। अबू सुफियान की दो बेटियां बड़े अच्छे घरों में गई, एक तो खैर रसूल खुदा की बीवी बनी उम्मे हबीबा, जिनकी असल कब्र मदीने में है लेकिन सीरिया में भी इनकी कब्र की जियारत कराई जाती है, लेकिन एक्चुअल जो उम्मे हबीबा है वो मदीने में दफन है। ये अबू सुफियान की बेटी है, मुआविया की बहन है ये रसूल, और एक उनकी बेटी अबू सुफियान साहब की कबीला बनू सकीफ के सरदार के यहां गई, जिसके नतीजे में उम्मे लैला पैदा। तो उम्मे लैला के नाना बनते हैं अबू सुफियान, और उम्मे लैला के मामू बनते हैं मुआविया, और उम्मे लैला का फर्स्ट कजिन बनता है यजीद, और रसूल खुदा भी उम्मे लैला के सगे खालू बनते। अब ये उम्मे लैला जब जवान हुई, पूरा कबीला हुस्नो जमाल में मशहूर, उम्मे लैला का हुस्न तो वाकान एक ज़र्बुल मिसल बन गया। आका हुसैन का रिश्ता गया, और जो कल उम्मुल बनीन जैसी कैफियत थी वैसी तारीख में नहीं है, लेकिन दिल कहता है वैसी ही कैफियत है। और ये उम्मुल बनीन, ये उम्मे लैला कबीला बनू सकीफ के सरदार की बेटी, यह रुख्सत होके शहर मदीना आती। मौलाए मुत्तकियान की शहादत हो चुकी थी और पूरा खानदान अहले बैत कूफे से वापस मदीना शिफ्ट हो चुका था। चौथे इमाम दादा के जमाने में पैदा हुए थे, खुद अली ने कान में अजान और इकामत दी, नाम नहीं रखा था, ना अपने बेटों के नाम अली ने रखे, ना बेटों के बेटों के नाम रखे। आका हुसैन ने नाम रखा, कल नाम के हवाले से एक बात आई थी तो वही उसूल आगे बढ़ता। आका हुसैन के जितने बेटे हैं सबके नाम अली, जितनी बेटियां हैं सबके नाम फातिमा, फिर पहचान के लिए साथ में एक लकब लगता है, अली उल अकबर, अली उल अजगर, अली अब्दुल्ला, अली ये औसत। और बेटियों में पहचान के लिए फातिमा कुबरा, फातिमा सुगरा, फातिमा सकीना, लेकिन सबके नाम अली और सबके नाम फातिमा। किसी ने पूछा था कि मौला कोई नामों की शॉर्टेज नहीं है, आपने एक बेटे का नाम अली रखा, अब नाम चेंज करो। कहा मेरे 100 बेटे होंगे तो 100 का नाम अली रखूंगा, 100 बेटियां होंगी 100 का नाम फातिमा रखूंगा, अली से बेहतर नाम बताओ कि मुझे नाम बदलने की जरूरत पड़े, फातिमा से बेहतर नाम बताओ कि मुझे अपनी बेटियों का नाम बदलने की जरूरत पड़े। ये हुसैन की अपने बाप और मां से अकीदत की वो इंतहा जो आज वेस्टर्न कंट्रीज के शिया बिल्कुल भूले जा रहे हैं। बाप और मां से ज्यादा फजूल ट्रैश कचरा टाइप की चीज घरों में कोई नहीं रही। जब तक वो जवान है उस वक्त तक बेनिफिट, जब वो बूढ़े होते हैं हमें उनकी खिदमत करना। एक बाप एक मां 10 बच्चों को पाल लेते हैं, 10 बच्चे मिलकर एक बाप और मां को टाइम नहीं दे पाते। अब ये छोटी छोटी बातें हैं, लेकिन बहरहाल मैं अपने मौजू पर रहता हूं। पहला बेटा बाप की जिंदगी में, यानी हुसैन का पहला बेटा अपने बाबा अली इब्ने अबी तालिब की जिंदगी में पैदा हुआ। अजान इकामत यकीनन अली ने दी, नाम हुसैन ने रखा, बाबा मैं इसका नाम आपके नाम पे रखना चाहता हूं। जनाब शहरबानों का इंतकाल 10 दिन के अंदर हो गए, चौथे इमाम की विलादत। लेकिन 4 साल के बाद जब मौला अली की शहादत हो गई, ये खानदान पलट के मदीने आए। अब हुसैन की दूसरी शादी होती है कबीला बनू सकीफ के सरदार की बेटी उम्मे लैला से। खानदान बनी हाशिम खुद बहुत खूबसूरत खानदान, लेकिन उम्मे लैला तो इस खानदान में भी शहजादी कहलाती। और यहां आने के बाद अगले ही साल अल्लाह ने पहली बेटी दी, पहले बेटी पैदा हुई, जो हमारे यहां लोगों के चेहरे उतर जाते हैं। और कुरान की आयत भी कि जब किसी को यह खबर मिलती है तुम्हारे यहां बेटी पैदा हुई, फज़ल्ला वज्हु मुस्वद्दा, उसका चेहरा काला पड़ जाता। पहले बेटी पैदा हुई, उसका नाम फातिमा रखा, और यही तारीख में आगे चल के फातिमा कुबरा कहला, जिनकी शादी का बयान भी पहली स्पीच में आ चुका। और अगले साल फिर अल्लाह ने दूसरा बेटा अता किया,
मौला हुसैन ने तो अपना उसूल बता दिया था, इसका नाम भी अली रखा गया। शुरू में ये अली, अली अकबर नहीं कहलाए, क्योंकि उस वक्त तक जनाब जैनब की शादी को कई साल भी हो चुके थे, उनके औलाद कोई नहीं थी। जैनब का और हुसैन का घर मदीने में दीवार बराबर है, और वो पुराने जमाने की दीवारें जिसके अंदर जो दो घरों के बीच में एक ही कॉमन वॉल होती है और जिसके अंदर रास्ता होता है बाहर जाने की जरूरत भी नहीं, घर से दूसरे घर में जाओ। जैनब ने कहा भैया मेरी कोई औलाद नहीं, बराबर में ही घर है, इसको मैं पाल लूं। अब मैं मुहावरतन भी कह रहा हूं और हकीकतन हुसैन को जैनब से इतनी मोहब्बत है कि हुसैन जैनब जान मांगे तो भाई दे दे, खाली औलाद मांगी है हुसैन ने ये अली जैनब को दे। वो अली जैनबी कहलाने लगे काफी अरसे तक, मदीने के लोग यही कहते थे जैनब वाला अली, पहचान के लिए कि वो पहला अली शहरबानों का, ये अली जैनब वाला। और फिर जब अली असगर की विलादत हुई तो अकबर और असगर बने। इसीलिए कहा जाता है कि अली अकबर की सारी जिंदगी जैनब के घर में गुजरी, और मिलेला बहुत खुश, उनको मालूम है कि जैनब किसका नाम। यहां तक के हजरत अब्बास ने अली अकबर को अपनी खुसूसी शागिर्दी में लिया, और अली अकबर के हवाले से दो तीन जुमले हमारे यहां बहुत मशहूर हैं। पहला यह कि शबीह रसूल खुदा थे, यही वजह है कि आखिरी रुख्सत के वक्त भी खानदान की हर बीबी ने आकर अकबर के चेहरे की जियारत की। भाई करबला की शहादत, अली अकबर की शहादत का बयान वक्त नहीं, यानी वक्त तो होगा, मौका नहीं है कि यह विलादत का जश्न मनाया जा रहा, लेकिन कहा जाता है कि करबला के सारे मुजाहिदों अकबर वह वाहिद मुजाहिद था कि जिसकी रुखसती के मौके पर और मैदान जाते वक्त ऐसे वाकयात पेश आए जो किसी और मुजाहिद के लिए नहीं आए। पहला यह कि सबसे ज्यादा टाइम खेमों में अकबर ने लगाया। हमीद इब्ने हुमैद इब्ने मुस्लिम जो रिपोर्टर है यजीद का, वो ये कहता इतनी देर हो गई, और खाली देर नहीं, पर्दा उठता है खेमे का और गिर जाता। एक एक बीबी अकबर की जियारत करना चाहती है, अकबर की भी जियारत हो जाए, रसूल खुदा की भी जियारत हो जाए। करबला का ये वो वाहिद मुजाहिद है जिसको भेजते वक्त हुसैन उमर साद के हक में बद्दुआ दी थी, आए खुदा उमर साद की नस्ल को कता करे जिस तरह वो मेरी नस्ल का खात्मा चाहता। ये वाहिद मुजाहिद है कि जब ये मक्तल जा रहा था हुसैन पैदल अकबर के घोड़े के पीछे पीछे चल रहे। लेकिन जिस तरह से जैनब ने अकबर को पाला करबला में, ये सबसे मुश्किल वक्त अली अकबर अब्बास के शागिर्द बने। अब्बास ने अकबर को तलवार चलाना सिखाई, अब्बास ने सारे के सारे मैदान जंग के फनून अकबर को सिखाए थे, और अकबर था भी ऐसा, एक तो 18 साल का जवान, फिर हाशमी शहजादा, फिर हुसैन और लैला के हुस्न का मजमुआ, और फिर शबीह रसूल खुदा। हम नहीं, आम मुसलमान नहीं, गैर अकबर का चेहरा देख के खून के आंसू रोते। मैं मसाइब की मंजिल पे जाना नहीं चाहता, लेकिन क्या कर, बयान में ये कितनी मशहूर रिवायत मख्तल में कि जब सैदानियों का लुटा काफिला हलब के जरिए से शाम में एंटर हुआ तो यजीद ने रास्ते के हर शहर के लिए अनाउंसमेंट किया था जब ये काफिला है सेलिब्रेशन मनाना, हमारी विक्ट्री। चुनाचे मुसलमान काफिर जितने लोग भी रहने वाले सब सेलिब्रेशन मनाते। हलब के अतराफ में ईसाई बहुत रहते, पूरे पूरे शहर ईसाइयों के। चुनाचे ऐसे ही शहर में दाखिल हुआ यह काफिला, पूरा 100% ईसाई शहर। उनको क्या गरज कौन मारा गया और कौन जीता, हाकिम का हुक्म है घरों से निकल के मर्द आ गए, औरतें घर की छत पे बैठ के तमाशा देख रहे। नोके नैजा पे अकबर का कटा सर नजर आया तो वो ईसाई औरतें कहती हैं अल्लाह करे जवान की मां मर चुकी, और लैला ने चौंक के सर उठाया कि तुम इसकी मां को बद्दुआ क्यों दे रही। कहा बद्दुआ नहीं दे रहे, हम सोच रहे हम गैर, हमारा कोई ना खूनी रिश्ता ना कोई दीनी रिश्ता ना कोई इलाकाई रिश्ता है हमसे, यह 18 साल के जवान का कटा सर नहीं देखा जा रहा। इतना खूबसूरत मां ने यह मंजर देखा होगा तो कैसे जिंदा रही होगी,
और कौन जाके बताए उस ईसाई औरत को, और कौन बताए आज की बात मोमिना औरतों को? उम्मे लैला उसका नाम है कि जब अकबर का लाशा आया तो बीवियां तो मातम करने लगी, लैला शुक्र के सिजदे में इस तरह गिरी कि हजार मर्तबा सिजदे में कहा शुक्रन लिल्लाह। जिसका कटा सर गैरों से ना देखा जाए, मां उस पर शुक्राने का सिजदा करे कि दीन खुदा के लिए मेरी कमाई काम आई। वो ईसाई औरतों को तो ये समझ में ही नहीं आ सकता क्या चीज, आज बहुत सी मोमिन औरतों को भी समझ में नहीं आ सकता, मोमिन मर्दों को भी समझ में नहीं आता। आर इस्लाम याला योला अलह पांच तकारीर का खुलासा आका हुसैन का यह फरमान। याद रखो इस्लाम सबसे बुलंद है, इस्लाम से बुलंद कोई नहीं। हर चीज इस्लाम पे कुर्बान होगी, इस्लाम किसी पे कुर्बान नहीं होगी। हम तो मामूली मामूली बातों पे कॉम्प्रोमाइज करके इस्लाम कुर्बान कर देते। हमारे यहां शादी की तकरीब होती है इस्लाम कुर्बान हो जाता, बोला एक ही तो खुशी मिली है बच्चियों को। हमारे यहां एक बर्थडे का फंक्शन होता है इस्लाम कुर्बान हो जाता। हमें जॉब मिलता है ये हलाल है कि हराम इसकी परवाह नहीं होती, कंप्रोमाइज फुला दोस्त और साथी। ये अजीब नेचर, चार दोस्त बैठे हुए हैं, एक नमाजी है, नमाज का वक्त आया, कहता है पांच मिनट ठहरो नमाज पढ़ के आता हूं। और एक फिल्म देखने का आदमी है, कहता है बहुत अच्छी फिल्म लगी है, चलो हम सब मिलकर देखते। गुनाहगार तो गुनाह में सबको लेके जाता है, नेकुकार अगर इबादत भी करता है तो इतना शर्माया शर्माया इबादत करता। कंप्रोमाइज, दोस्त बुरा ना मान जाए, रिश्तेदार ताल्लुकात ना खत्म हो जाए, भाई वो फुला ये शख्स, ये तो यानी ये कोई खास बात नहीं है, ये तो एक बहुत ही जर्नलाइज किस्म का माहौल बन गया। हमने कहा भाई आप अपनी हद तक कितनी कोशिश करें, आप फुला शादी में गए कैसे? आप खुद देख रहे हैं कि वहां हर आराम हो रहा है। मारा ना क्या करे, बहन की बेटी की शादी, नाराज हो जाएगी बहन। आल इस्लाम हो याद, मैं वो जुमला नहीं कह रहा हूं जो बहुत कॉमन हो गया कि बहन नाराज होगी, अल्लाह की नाराजगी की परवाह नहीं, मैं आका हुसैन का जुमला कह रहा। इस्लाम सबसे बुलंद है, सारी दोस्तियां सारी रिश्तेदारियां सारे कंप्रोमाइज सारे फायदे कुर्बान होंगे इस्लाम पर। वाला इस्लाम किसी पर कुर्बान नहीं, जिस इस्लाम पे अकबर कुर्बान हो जाए, जिसे देख के दुश्मन भी एक मरतबा रो दे, क्या ये अकबर की विलादत से शहादत तक के 18 साल ये बताने के लिए काफी नहीं कि प्रैक्टिकल लाइफ में अकबर की सीरत हमें क्या पैगाम दे रही? अरे जुमला आखिरी कह दूं, बातें बहुत सारी है लेकिन चूंकि अभी हमको दोबारा आना, सबको नहीं चंद लोगों को लेकिन आना तो है ना, तो इसलिए मैं अपनी बात को इख्तिताम पे लाता हूं। अब्दुल रज़ाक अल मुकर्रम, इराक के बहुत बड़े खतीब, उनकी बहुत ही मशहूर किताब है मख्तलुल हुसैन, यानी रिवायत तो बहुत पुरानी है लेकिन चूंकि आजकल जरा सा 21st सेंचुरी का जमाना है ना, करबला की सारी रिवायतों पे भी बड़ी रिसर्च कर रहे हैं कुछ हमारे रिसर्च स्कॉलर्स, ये गलत है, वो ज़ईफ है, वो झूठी है, वो रोने के लिए बनाई गई, वो बुजुर्गों के गलत नजरियात थे। पूरी दुनिया में अगर उनको कोई डिस्कशन का टॉपिक या रिसर्च का टॉपिक मिला, बाकी सारे मसले हल हो गए, मैं करबला ही रह गया। तो इसलिए मैं उन किताबों के रेफरेंस भी देता हूं जो बहुत ही रिसर्च के बाद 21st सेंचुरी में लिखी गई, वरना मुझे तो जरूरत नहीं, मैं हमेशा पुरानी किताबों के हवाले देता हूं। और वो ये कि सारी जिंदगी ज़ैनब ने अकबर को पाला है, अकबर मख्तल में जाते हुए ज़ैनब से कैसे इजाजत ली? जो मोहब्बत है ज़ैनब को, पता है अकबर कि मेरा चेहरा देख देख के मेरी फूफी जीती, बड़े अजीब तरीके से एक जुमला कहा और उस हस्ती का नाम आ गया कि ये सारी विलादतों की मुबारकबाद तो हम उन्हीं को देंगे, लेकिन वहां तक जाने के लिए बस ये आखिरी जो ज़ैनब के खेमे में आए, कैसे बताएं फूफी अम्मा मुझे जाना, 18 साल का जवान कुर्बान करना आसान नहीं, सुन लेना फिर भी आसान, गोद में सर रख के लेट गया कहा फूफी अम्मा आपको पता है कि जब से मैंने होश संभाला हर मसला आपसे पूछा, आज मुझे एक मसला पेश आ गया, बाबा से नहीं आपसे पूछा है, आप बताएंगे। दूसरी तकरीर में जनाब ज़ैनब कुबरा के इल्म का तस्किरा हो चुका है, वो हमें अकीदे से पता है कि हुसैन इमाम है, ज़ैनब इमाम नहीं, वरना इल्म ऐसा है कि इल्म इमामत और नबूवत की सरहदों में दाखिल होता, आपसे पूछा आज भी आपसे पूछना। ज़ैनब ने कहा बेटा अव्वल तो यह मसला पूछने का वक्त नहीं,
और फिर जाके बाबा से पूछो कहा कि नहीं यही वक्त है मसला पूछने। अच्छा बताओ क्या मसला, कहा इतना बता दीजिए आपका रुतबा ज्यादा है या मेरी दादी फातिमा ज़हरा का रुतबा ज्यादा है। अकबर की दादी का नाम है फातिमा। घबरा गई ज़ैनब, मां का नाम सुना ज़ैनब परेशान हो गई, बेचैन होकर जमीन से खड़ी हो गई। अकबर तू तो बड़ा समझदार है, ये क्या सवाल कर रहे? कहां शहजादी ज़ैनब, कहां उनकी कनीज, मैं उनकी कनीजों के बराबर हूं, तेरी दादी का रुतबा कोई बता नहीं सकता। तो कहा कि अगर दादी का रुतबा आपसे ज्यादा है तो एक काम करें, आज दादी के बेटे पर अपने बेटे को कुर्बान कर दे। ज़ैनब ने कहा अकबर किसी और तरह अगर मुझे पता चलता मेरा अकबर मक्तल जा रहा तो खुदा मालूम फूफी पे क्या, ज़ैनब पे क्या गुजरती। कुर्बानी और शहादत अपनी जगह, लेकिन जो फितरत है जो जज्बात है वो तो अपनी जगह। कहा किसी और तरह पता चलता रहे कि तूने इस तरह से अपनी दादी का तस्किरा कर दिया कि अब ज़ैनब खुशी के साथ कहती है जा मैंने अपनी मां फातिमा ज़हरा के लाल पे अपने लाल को कुर्बान कर दू। ये सारी कुर्बानियां पलटती हैं फातिमा ज़हरा की जानिब तो ये सारी खुशियां भी पलटती हैं फातिमा ज़हरा की जानिब। मासूम में 5 रोजा जश्न के सिलसिले की आज आखिरी तकरीर मुकम्मल। मगर जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि मिशन के एतबार से देखें तो दरमियान में हुसैन है, जितनी भी ये विलादतों की खुशियां हैं ये हुसैन के मिशन के लिए, और शख्सियत के एतबार से देखें तो दरमियान में फातिमा। आका हुसैन की विलादत का जश्न मनाया, मुबारकबाद शहजादी को दे। सानिया ज़हरा ज़ैनब कुबरा की विलादत का जश्न मनाया, मुबारकबाद सानिया फातिमा को दे। अब्बास की विलादत का जश्न मनाया, ये तो कल का मौजू बन गया, मुबारकबाद उम्मुल बनीन को कम देंगे फातिमा को ज्यादा देंगे। और अकबर और कासिम पहली तकरीर फातिमा की, बड़े बेटे के छोटे बेटे कासिम के लिए थी, आखिरी तकरीर फातिमा के छोटे बेटे के बड़े बेटे अकबर के लिए। कासिम 13 साल के थे और अकबर 18 साल, ये दो पोतों, इन सब की खुशी भी फातिमा को देंगे। तो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका बिहक फातिमा व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर المستودع فيها। ऐ खुदा तुझे वास्ता फातिमा ज़हरा का जिन्हें तूने हदीस किसा में मरकज तारुफ बनाया, तुझे फातिमा तुझे वास्ता फातिमा के बाबा रसूल खुदा का, तुझे वास्ता फातिमा के शौहर अली मुर्तजा का, तुझे वास्ता फातिमा की मासूम पाक और पाकिजा औलाद का। जो साहिबान ईमान आज की इस महफिल में बैठे हैं खुदावंदा इनको दुनिया और आखिरत की हर आफत हर मुसीबत हर परेशानी से महफूज फरमा। खुदावंदा इन्हें दुनिया और आखिरत की सारी राहतें और सारी खुशियां नसीब फरमा। अलबत्ता गमे हुसैन मरते दम तक, कब्र में भी, कयामत में भी, बल्कि जन्नत में भी हमको अता फरमा। खुदावंदा दुनिया भर के साहिबान ईमान में जो दुनिया से रुखसत हो चुके हैं, खासतौर पर आज की तकरीब में जो लोग हैं इनके मरहूमिन बानी है महफिल के खानदान के मरहूमिन और इस दीवार पर जो नाम मरहूमिन के हैं, खुदावंदा इन सबको आले इल्लीन में ये खुशियां खुद फातिमा ज़हरा और औलादे फातिमा के साथ मनाने की तौफीक अता फरमा। तमाम साहिबान ईमान को रोजी के हर मसले से महफूज फरमा। तमाम साहिबान ईमान मोमिनीन और मोमिनात को औलाद की हर परेशानी से महफूज फरमा। हमारे तमाम बीमारों को शिफाए कामिल अता फरमा। परवरदिगारा जुल्म बढ़ता जा रहा है, शहादतों का सिलसिला तवील होता चला जा रहा है पाकिस्तान, और पाकिस्तान में भी कराची हो के कोयटा हो के डेरा इस्माइल खान हो के पारा चिनार हो के बल्तिस्तान हो के गिलगित हो बहरैन सीरिया इराक और खास तौर पे इस वक्त जो 15 शाबान के काफिले जा रहे हैं और उन पे हमले हो रहे हैं और सऊदी अरब खास तौर पर ये और बाकी दुनिया में जहां जहां मजलूम शिया ने हैदर कर्रार हैं उन पर जुल्म करने वालों को बेहक अब्बास बेहक अकबर बेहक फातिमा नीस्तो नाबूद फरमा। खुदावंदा दुनिया भर में हमारे तमाम उलमा खुसूसन मर्जे वक्त आयतुल्लाह सीस्तानी और रहबरे मुस्लिमीन आयतुल्लाह खामिनाई के साए को हमारे सरों पे कायम व दायम फरमा। इनकलाब इस्लामी ईरान की हिफाजत फरमा। परवरदिगारा हम सबको सीरत अहले बैत पे चलने की तौफीक अता फरमा। खुदावंदा हमसे कोई ऐसा गुनाह ना होने पाए जो मासूमीन को या वक्त के इमाम को हमसे नाखुश हो नाराहत कर दे, और अगर फिर भी गुनाह हो जाए तो जब फातिमा और फातिमा की औलाद का वास्ता हमारे उन गुनाहों को माफ़ फरमा। और इन तमाम मजालिम के इंतकाम और इन खुशियों को मुकम्मल करने के लिए
मजा तो उसी वक्त आता है ना जब वारिस सामने हो, और हमारी खुशियों को मुकम्मल करने के लिए फातिमा के वारिस, फातिमा के बेटे अपनी आखिरी हुज्जत इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है, हस्ब दस्तूर हम अपने मरहूमीन को नहीं भुलाते हैं, अपनी मौत को भी याद करते हैं, अपनी कब्र को भी याद करते हैं, मरहूमीन को भी। एक सूरह फातिहा तमाम मरहूम मोमिनीन मोमिनात, जो लोग आज के जश्न में हैं ये मोमिनीन, वो ख्वातीन हिजाब के आलम में पर्दे के पीछे, इनके खानदान के तमाम मरहूमीन, जिनकी जानिब से आज के तबर्रुक का अहतमाम है, उस खानवादे के तमाम मरहूमीन, वो जो मरहूमीन के अस्माए गरामी पीछे की दीवार पे लिखे हैं, ये मरहूमीन कोयटा की, कोयटा में ईरान की जियारत करके आने वाले और इराक में करबला की जियारत के लिए जाने वाले जो जो अभी अभी शहीद हुए, इन तमाम शहदाए मिल्लत एक मरतबा सूरह फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलाद्दाल्लीन। इससे पहले कि आप लोग ज़ियारत के लिए खड़े हों, ऐलान की जिम्मेदारी मैं अपने कंधों पे ले लूँ, कि अभी नज़र का इंतज़ाम है तबर्रुक का, उसे आप जो है बरकत के तौर पे इस्तेमाल करें। फिर जो लोग घर जाना चाहें, बहुत रात हो गई है, तो वो घर चले जाएं, जो सवाल और जवाब के सेशन में बैठना चाहें वो बैठें, लेकिन ये सेशन सिर्फ और सिर्फ 45 मिनट होगा। अर्ली इन द मॉर्निंग 5 बजे मुझे एयरपोर्ट में रिपोर्टिंग करना है, मेरी सुबह सुबह फ्लाइट है, तो मुझे उसके लिए भी तैयारी करना है, सुबह जाना है, तो सिर्फ 45 मिनट, 46 इंशाल्लाह नहीं होने पाएगा। अलबत्ता गाड़ी को भी ब्रेक लगाते हैं तो रुकते रुकते कुछ गस तय कर लेती है, उतनी मुझे माफ़ी दीजिएगा। तो अब ज़ियारत, ज़ियारत के बाद तबर्रुक, तबर्रुक के बाद हम वापस आएँगे आधे घंटे के बाद, और आके ये सेशन कंटिन्यू करेंगे। ज़ियारत।